बंधुगण आजिकल आमको सब बेले कोरोना भाइरस डर लगी रही एमितिरे आम लंग्स को ठीक रखा बहुत जरूरी अटे। आपण को थंडा काश न हो आपण छाती रे कफ न जमू तेबे आजिर एही वीडियो सही विषय रे आपण छाती गलारे जमा कफ को केमिति काढ़िबे सेथिपाई आज मु आपणक सह दुईटी घरोई उपचार शेयर करिबी। दुईटी जाक घरोई उपचार को आपणांतु। जदि आपण को कोल्ड बा कफ भली समस्या होई अछि तेबे आपण एहाकु निहाती ट्राई करंतु। जदि किछि भी समस्या नाही तेबे दिन रे आपण थरे एहाकु निहाती सेवन करि परिबे। एहा द्वारा आपणक लंग्स सफा रहिबो एवं आपणक इम्यूनिटी मध्य बढ़िबो। किंतु ताहा पूर्व मु आपण मानन कहि रखिबि जदि आपण माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब करना तेबे तळ थिबा सब्सक्राइब बटन ऊपर क्लिक करि हम चैनल को सब्सक्राइब करि नियंतु एवं पाखते नोटिफिकेशन बेल ऊपर निहाती क्लिक करंतु। एहा द्वारा हम जो नूतन वीडियो अपलोड करबे ता नोटिफिकेशन आपण माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम रो बहु किछि शिखणीय जिंस आपण माने शिखिबा को पाइबे। बंधुगण एही रेमेडी को बनिया पई आपण को सर्वप्रथम सामग्री रो आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे सुंठी पाउडर। एठारे मु अधा चामच सुंठी पाउडर रो प्रयोग करियछि। सुंठी पाउडर सुखिला अदा रो बना जाय थाए। सुखिला अदा बा सुंठी आपण को कोनोसी भी तेजराती दुकान रो बहुत सहज रे मिल जिवो। जदि न मिले तेबे वीडियो तळ डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे लिंक दे रखिछि आपण चाहिले एहा को ऑनलाइन लो मध्य किनि पारिबे। एहा आपणक थंडा कफ भली समस्या को दूर करिया पई बहुत अधिक लाभदायक अटे। एहा एंटीबैक्टीरियल एवं एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण रे भरपूर अटे। यह बातनाशक बा कफनाशक अटे। एबे आमको द्वितीय सामग्री एथिपाई आवश्यक ताहा अटे गोलमरीच गुंड। गोलमरीच गुंड आपण घरे बनै पारिबे। एठारे मु चिमुटाए गोलमरीच गुंड नेई अछि। 4 रु 5 टी गोलमरीच को कुटी आपण एमिति गुंड प्रस्तुत करंतु। यह थंडा काश ज्वर भली समस्या पाई बहुत अधिक लाभदायक अटे। बेसिकरी यह काश बा कफ भली समस्या रे बहुत भल फायदा दे थाए। छाती एवं गलार कफ को काढ़िया पई यह बहुत अधिक लाभदायक अटे। एबे तृतीय सामग्री आमको एथिपाई आवश्यक ताहा अटे हळदी पाउडर। जेतिकी मात्रा रे आमे गोलमरीच गुंड नेई अछु सेतिकी मात्रा रे आपण हळदी गुंडर मध्य एथिरे प्रयोग करंतु। ऑर्गेनिक हळदीर आपण एथिरे प्रयोग करंतु। आपण मार्केट रो मिलुथबा हळदीर प्रयोग न करी हळदी खंड नहीं आसंतु एवं सही हळदी को गुंड करी आपण एथिरे प्रयोग करंतु। जदि कंचा हळदी अछि ताहले बहुत भल। आपण कंचा हळदीर रस बाहर करी एथिरे आधा चामच मिसाई परिबे। हळदी एंटीबैक्टीरियल एवं एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण रे भरपूर अटे। यह आपणक थंडा काश एवं कफ भली समस्या को कंट्रोल करबा सहित आम शरीर को विभिन्न प्रकार इन्फेक्शन रु बंचाई थाए। आपण एही रेमेडी रे हळदीर निहाती प्रयोग करंतु। एबे एही तीनोटी पाउडर को आपण भल भाबे मिक्स करि दियंतु। एबे आपण एथिरे 1 चामच महू मिसांतु। एबे आपण एहा को भल भाबे मिक्स करि दियंतु। एहार एक पेस्ट प्रस्तुत करंतु। जदि आपण महूर सेवन करंती नाही तेबे आपण एथिरे गुड़ मध्य मिसई पारिबे। 5 रु 10 वर्षर छोट पिलां को जदि देउछंती तेबे आपण आधा चामच रु कम देई पारिबे। दिन में 2 रु 3 थर आपण तांकु चटई दियंतु। बड़ लोक माने दिन में 2 रु 3 थर 1 चामच लेखा एहार सेवन करि पारिबे। एहार सेवन परे तुरंत आपण पानी रो सेवन करंतु नाही। 10 मिनिट पर्यंत वेट करंतु तापरे आपण अल्प उषुम पानी रो सेवन करि पारिबे। सर्वदा आपण उषुम पानी रो सेवन करंतु कारण उषुम पानी रो सेवन द्वारा मध्य आपणक छातीर कफ बाहरी जाए। एहा सहित गार्गलिंग आपण निहाती करंतु। गार्गलिंग पाई आपण को एक प्रकार पानी रो आवश्यकता पड़िबो। सेथि पाई आपण 1 ग्लास उषुम पानी नियंतु। एबे आपण एथिरे चिमुटाए हळदी गुंड मिसांतु। एबे आपण एथिरे चिमुटाए संध्यव्य लूण मिसांतु। संध्यव्य लूण जदि नाही तेबे आपण एथिरे नॉर्मल लूण रो मध्य प्रयोग करि परिबे। एबे आपण अल्प मात्रा रे महू एथिरे मिसांतु। एबे एहा को भल भाबरे मिक्स करि दियंतु। एहा को आपण पियंतु नाही। एथिरे केवल आपण गार्गलिंग करंतु। दिन में 3 थर एही प्रक्रिया करंतु। एहा द्वारा आपणक कफ दूर हेबा सहित जदि आपणक गला संक्रमित होई अछि, गला फुली अछि, स्वर बदली जाइछि किंबा गला सरसर हेउ अछि बा टन्सिल भली समस्या अछि सेही समस्त समस्या रु एहा आपणको आराम पहुंचाइबो। प्रथम दिनर प्रयोग द्वारा आपणको फरक देखा जिबाकु लागिबो।
जदि आज भिडियोटी आपको टिके भी भल लगता है तेज गोटे लाइक करूँ और एमती प्रकार वीडियो देखापी आम चैनल को सब्सक्राइब करूँ। तेरे बंधुगण आज एति पुणी देखा नूतन सुंदर अध्याय सह धन्यवाद।